जिन खवातीन के 4 से 5 बच्चों की पैदाइश हुई हो, उनके पेट की दीवार के पट्टे लीक हो जाते हैं। ऐसे पेशेंट्स के लिए ज़रूरी है कि वो कॉन्स्टिपेशन अवॉइड करें, खांसी अवॉइड करें, कोई बहुत भारी वज़न ना उठाएं, रात को बेल्ट उतार के सोएं, सुबह के वक्त पहन के रखें और अपने डॉक्टर से रुजू करें, सर्जन से रुजू करें, ताकि हम उनका मुआयना कर सकें और देख सकें कि उनको हर्निया है या नहीं।